पर और मेरे चैनल का नाम है कुमाऊनी ब्लॉगर दीपी दिनेश। तो मैं आज ना 4 दिन बाद वीडियो शूट कर रही हूँ क्योंकि मेरे घर पे आए हुए थे मेहमान। हाँ, गेस्ट नहीं थे, घर के ही लोग थे। एक्चुअली मेरे देवर और देवरानी आए हुए थे। मैंने अपने पहले के वीडियो में आपको बताया है, मेरे छोटे देवर और देवरानी यहीं दिल्ली में रहते हैं। उनका एक बेटा है, तो वो घर पे आए थे। वो आए थे, कब आए थे वो? कब आए थे? फ्राइडे आए थे। हाँ, वो फ्राइडे आए थे और वो आज सुबह ही गए हैं। आज है संडे। तो आज संडे है ना, आज संडे है, तो वो आज ही गए हैं सुबह 9 बजे। मैंने उनको बोला कैमरे के सामने आने को, लेकिन वो बिल्कुल भी नहीं आए। कोई ना, जब नेक्स्ट टाइम में आएंगे वो घर, या मैं घर जाऊंगी ना, तो मैं उनको अपने वीडियो में लूँगी। और उनका जो बेटा है वैभव, वो जब मानस हार्दिक के साथ खेल रहा था तो उसका छोटा सा मैंने वीडियो क्लिप निकाला था। वो बस मैं आज अपने वीडियो में दिखाने वाली हूँ, और शायद मैं कल से कंटिन्यू वीडियो डालूँ। कंटिन्यू ना भी कर पाऊँ तो मैं 2 दिन में एक बार तो वीडियो डाल ही दिया करूँगी। तो चलिए, बस आज के लिए इतना ही काफ़ी है, और मैं आपसे मिलूँगी अपनी अगली वीडियो में। और आप बच्चों का खेल एंजॉय कीजिए। ओके, बाय से बाय।